किस्सा सुना रहा हूँ लड़ाई का। खूब खतरनाक लड़ाई हुई। ये ज़माना ना पुराना ना नया। इसमें घोड़े भी चल रहे हैं, बंदूकें हैं, हेलीकॉप्टर हैं और घोड़े हैं, सरदार हैं और बहुत सारी बंदूकें हैं, एम्बुलेंस है। ये मेरा दोस्त है राहुल, इसको मैं किस्सा सुना रहा हूँ। और तो पहले घोड़े आ रहे हैं कैसे? बढ़वे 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 बढ़वे। गोलियाँ चल रही हैं एक दूसरे पे। घोड़ों पे सवार डाकू गोली चला रहे हैं। चुतिया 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 चुतिया। वहाँ सरदार आ गया। सरदार ने बड़ी बंदूक निकाली, कह रहा मादर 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 चुतिया चुतिया चुतिया। सरदार का घोड़ा आया। सरदार ने अपना घोड़ा रुका दरवाजे के आगे। बढ़वे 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 बढ़वे। जैसे ही घोड़ा रोका, आगे देखा दरवाजा बंद। पहले चलाई गोलियां। दरवाजा खोला नहीं। लॉक के ऊपर ऑटोमेटिक मशीन गन से गोलियां मारी। नहीं खोला। उन्होंने लोहा पकड़ा है भाई। क्या पकड़ा? लोहा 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 पकड़ के मारा जोर से ताले के ऊपर। दोनों चीजें लोहे की। हथौड़ा मारा। हथौड़ा, हाँ हथौड़ा मारा तो आवाज आई हथौड़ा। पीछे से थोड़ी ऑडियंस आ गई। कंटिन्यू। हाँ। तो जब दरवाजे में बहुत सारी गोलियां मारी और ऑटोमेटिक बंदूक मारी तो भी नहीं खुला। तो उन्होंने लोहा पकड़ा। लोहा हथौड़ा मारा। आवाज आई। आवाज आई। लंग लंग लंग। क्या आवाज आई? लंग लंग लंग। ताला खुला। सरदार बहुत खुश है। खुशी में गोलियां मादर। लेकिन खुशी ज़्यादा देर की नहीं थी। ऊपर से एक बहुत बड़ा हवाई जहाज आ गया। तक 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 तक। हर एक चीज़ में नहीं गाली होती। तक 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 तक। इन्होंने अपना बंदूका पकड़ा। बड़ी बंदूक बंदूका रखा ऊपर। देखा मारा बंदूका। बॉस। और एक और फायर किया। क्या बोले? एक और फायर किया अपने बंदूके से हेलीकॉप्टर पे। बॉस। हेलीकॉप्टर नीचे गिर गया। वहाँ गधा खड़ा था। गधे को लगा हेलीकॉप्टर का एक पार्ट। गधा गिरा। इतने में सब लोग मर गए। फिर खुशी में गोलियां मादर। अब मरे हुए लोगों के लिए नंबर डायल किया। एम्बुलेंस आई सबको लेने के लिए। गांडू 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 गांडू।